दोस्तों ऑडी A4 है, इसमें फोल्डर है और इंजन ऑयल का लाइट। गाड़ी स्टार्ट किया अभी, टायर प्रेशर का है। ये देखिए स्विच ऑफ इंजन, ऑयल प्रेशर टू लो, ये इंडिकेशन आता है लाइट का, ऑयल का। चलिए इसको चेक करेंगे क्या है, पहले स्कैन कर लेते हैं एक बार। इंजन में तो ऑयल का कोई फोल्ड नहीं दिखा रहा है, इंजन माउंटिंग वाल्व का दिखा रहा है ओपन सर्किट, उसके अलावा कुछ भी नहीं है इंजन में। उसको अपने को ऐसे ही चेक करना पड़ेगा। कूलेंट पंप का दिखा रहा है, क्लाइमेट कंट्रोल में एसी का, एसी चालू है कि बंद है, एसी चालू है। ब्रेक कंट्रोल मॉडल, ठीक है। इसको बंद करते हैं, अपने को नॉर्मली चेक करना पड़ेगा। ऑयल का लाइट आ रहा है, ये देखिए, ठीक है। चलिए चेक करते क्या है। ये देखिए अपना ऑयल का लाइट का हो गया है, ठीक है। इसको आपको होल दिखाता हूँ, होल कहाँ पे था। वायर ब्रेक था इसका, साइलेंसर के ऊपर पिघल, टच होके पिघल गया था, मेल्ट हो गया था पूरा वायर, ठीक है। अभी ये गाड़ी स्टार्ट है, बंद किया, गाड़ी स्टार्ट, ठीक है। रेस करना कुछ भी बाहर दिखाता हूँ आपको। ये देखिए ये मेल्ट हो गया था, साइलेंसर के ऊपर जाके पिघल गया था। तो इसको अभी ऐसे जॉइन कर दिया चेक करने के लिए। उसको अकेले लगा के टेप मार दूँगा, ठीक है। यही फोल्ड था। ओके, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।